हेलो दोस्तों, आज मैं करने वाला हूँ इस Realme Buds Plus का अनबॉक्सिंग। और ये कैसा ईयरबड है, कैसा है, कितना पावरफुल है और कितने का है ये बेसिकली मैं अपने यूज़ के लिए लिया हूँ। ये आप देख सकते हो, यहाँ पर कुछ इस टाइप से पैकिंग है और इसका पैकिंग मैं पहले से ही खोल के रखा हूँ और ये करीब करीब 2-3 दिन मैं यूज़ कर लिया हूँ। उसके बाद मैं आपको यहाँ पर इसका अनबॉक्सिंग 4 दिन यूज़ करने के बाद मैं आपको बताने वाला हूँ क्या ये सही है और ये अपने प्राइस में मतलब जो वैल्यू फॉर मनी है कि नहीं। और ये मैं शुरू में ही आप लोगों को बता दूं, ये Realme का ओरिजिनल वाली नहीं है। जी हाँ, ये Realme सिर्फ लिखी हुई है, ये Realme की ओरिजिनल ईयरबड्स नहीं है। बट ये जो ईयरबड है ये मतलब जितने में दी है, एक्चुअल में ये जितने में आती है उतने में ये वैल्यू फॉर मनी नहीं, बहुत ही अच्छी, वैल्यू फॉर मनी से भी अच्छी है। मतलब जितने पैसा आप दोगे पैसा वसूल आप बोल सकते हो, एकदम कमाल की चीज़ है। तो अंदर क्या है, कैसे सारा कुछ जानने के लिए वीडियो को इन तक देखिएगा। और अगर आप भी ये लेना चाहते हो तो जरूर ये देख लियो। और इससे पहले भी मैं एक दो ईयरबड्स का अनबॉक्सिंग कर चुका हूँ, उसका भी वीडियो आई बटन में लिंक दे दूंगा, जाकर देख सकते हो। बट ये वाली जो है काफ़ी खास है अभी तक से जितना भी मैं अनबॉक्स किया हूँ। तो चलिए फटाफट से इसका अनबॉक्सिंग देख लेते हैं और कैसा इसमें किस टाइप का क्या है सब कुछ मैं दिखा देता हूँ आपको। तो चलिए फटाफट से। यहाँ पर दोस्तों कुछ इस टाइप का यहाँ पर इसका बॉक्स है, देख सकते हो आप, कुछ इस टाइप का बॉक्स जो है आपको देखने को मिलती है। बट मैं आपको बता दूं कि ये जो बॉक्स है ये पहले से मैं अनबॉक्स करके रखा हूँ। अब जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर Realme लिखी हुई है, बैक साइड में भी Realme लिखी हुई है। बाकी इस टाइप का ये जो है पैकेज है। और यहाँ पर देख सकते हो 2 ईयरबड्स हैं, यहाँ पर डिजिटल वाली ईयरबड्स हैं। जी हाँ, सेंसर वाली है, टच करने से काम करती है। और ये यहाँ पर परसेंटेज भी बताती है कितने % आपकी जो है ये केस चार्ज है और क्या है सब कुछ। यहाँ पर स्पेसिफिकेशन लिखी हुई है थोड़ी बहुत, आप देख सकते हो, रीड कर सकते हो। यहाँ पर फटाफट से हम लोग इसको अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। मतलब अनबॉक्स तो पहले से ही ये मैं पहले ही बोल चुका हूँ। फटाफट से मैं इसको ओपन करता हूँ। बॉक्स में ये एक मतलब यूज़र मैनुअल जो होती है वो दी गई है, यहाँ पर से आप पढ़ सकते हो। वैसे इसकी कोई ज़रूरत नहीं, ये मैं बता दूंगा कैसे क्या होता है। अब बात करता हूँ मेन जो हमारी है ये USB, ये जो मेन Realme की हमारी ये बड्स है, इसकी मेन जो चीज़ है वो यही है हमारी। तो इसको फटाफट से हम लोग इसको ओपन करते हैं। यहाँ पर से, यहाँ पर देख सकते हो कुछ इस टाइप के यहाँ पर से ओपन होती है। और ओपन होने के बाद कुछ इस टाइप से आपके सामने जो है यहाँ पर खुल के आती है। यहाँ पर देख सकते हो कुछ इस टाइप की आपके पास आती है, ठीक है। आप देख सकते हो कितनी कमाल की लग रही है, देखने में बहुत ही प्यारी लगती है और एकदम कमाल की लगती है। अभी आप देख सकते हो जो कि एकदम मतलब आप बोल नहीं सकते हो, इतने कमाल की लगती है। और छोटी सी ये काजू शेप की है। यहाँ पर से आप, अगर आप इसको मैं निकालता हूँ तो यहाँ पर से मैं अभी इसको निकालता हूँ, एक ये हो गई और ये एक दूसरी, ठीक है। तो ये दो ईयर डॉट जो है आपको देखने को मिलती है, ईयरबड्स, 2 ईयरबड्स जो है आपको देखने को मिलती है। और यहाँ पर लाइट ब्लिंक कर रही है, अभी आप देख सकते हो। और यहाँ पर लिखी हुई है R। बेसिकली ये Realme का ओरिजिनल नहीं है बट ये R लिखी हुई है, यहाँ पर देख सकते हो। और यहाँ पर कुछ इस टाइप से लेफ्ट और राइट लिखी हुई आएगी आपको, यहाँ पर देख सकते हो राइट एंड लेफ्ट लिखी हुई है, मतलब ये राइट वाली है और ये लेफ्ट वाली है। और कुछ इस टाइप से यहाँ पर आपको ईयरबड्स जो है देखने को मिलती है। यहाँ पर क्या प्राइस है वो भी मैं यहाँ पर बताऊँगा, देख सकते हो लाइट भी ब्लिंक कर रही है, अभी आप देख सकते हो, ठीक है। जैसे ही आप इस केस से बाहर निकालोगे इसको तो ये ऑटोमेटिक से जो है ये ऑन हो जाती है। और ये दोनों टच है, मतलब टच करने से काम करती है, ठीक है। और ये दोनों इस टाइप से यहाँ पर देख सकते हो। चार्जर केस जो है, इसकी चार्जर भी अच्छी लगी मुझे, जो कि मैग्नेटिक वाली है, डायरेक्ट यहाँ पर रख दो बस ऑटोमेटिक से चार्ज होने लगेगी। और यहाँ पर एक इंडिकेटर जो ये केस है, ये केस बताती है कितना % चार्ज है। और यहाँ पर देख सकते हो इसको भी अगर मैं इसमें लगा देता हूँ तो ऑटोमेटिक से चार्ज हो रही है। यहाँ पर डबल लाइट जल रही है रेड कलर की, तो मतलब चार्ज हो रही है। और यहाँ पर ये देख सकते हो डिजिटल वाली जो चीज़ है ये यहाँ पर बताती है कितने % चार्ज है आपका ये केस, ये जो चार्जर है ये मतलब ये चीज़ कितने % चार्ज है पूरा, ठीक है। 73% है। उसके बाद आपका ये ऑटोमेटिक से बिना लाइट का ही चार्ज हो रही है। और जब आपकी लाइट आ जाएगी, मतलब आप जब लाइट में चार्ज में लगाओगे तो वो जो USB आपको दिखाया यहाँ पर, ये USB जो है आपकी, ये USB यहाँ पर मतलब टाइप सी पोर्ट जो है यहाँ पर। और बाकी चार्जर तो आपको कोई सा भी होगा तो उस चार्जर में आप इसको लगा दोगे तो यहाँ पर लाइट एक जलेगी, यहाँ पर जहाँ पर ब्लू जल रही है वहाँ पर रेड जलेगी और ब्लिंक करेगी रेड, तो समझ लेना चार्ज हो रही है। और वैसे भी आपको यहाँ पर चार्जिंग जब होगी तो यहाँ पर ब्लिंक करने लगेगी आपकी चार्जिंग, यहाँ पर %। और फुल चार्ज हो जाएगी तो 100 यहाँ पर लिखा हुआ आ जाएगा। उसके बाद आप लोग चार्ज में लगा सकते हो बार, उसके बाद आप लोग इसको ईयर डॉट को चार्ज कर सकते हो। और बाकी कमाल की कुछ इस टाइप से। आप चलिए मैं इसको थोड़ा सा लगा के अपने कान में दिखाता हूँ कैसे क्या होते हैं। अब मैं थोड़ा सा इसके बारे में बता देता हूँ कि मतलब ये जो Realme का मतलब ये जो बड्स है ये कैसे मतलब काम करती है और कितना घंटा का इसका बैटरी बैकअप है, कितना प्राइस है। ये बेसिकली मैं अनबॉक्सिंग में इसलिए नहीं बता पाया क्योंकि फटाफट से क्विक अनबॉक्सिंग क्या करना था इसमें, इसका पहले से मैं अनबॉक्स करके रखा था, आपको पहले ही बता दिया था। और पहले से ही इसका डिब्बा जो है अनबॉक्स मैं पहले करके अपना यूज़ किया 3-4 दिन, उसके बाद आपको मैं बता रहा हूँ कि कैसी है, ठीक है। तो ये जो ईयर डॉट्स है ये करीब करीब मुझे, मैं गाना अगर कंटिन्यू अभी अगर स्टार्ट करता हूँ, फुल चार्ज है मेरी, मतलब केस तो अलग फुल चार्ज होती है और ये जो ईयर डॉट्स आप देख रहे हो ईयरबड्स, ये अलग से चार्ज होती है, मतलब ये अलग चार्ज होती है और केस पहले चार्ज होती है, ठीक है। तो ये जो ईयर डॉट्स है ये कुछ इस टाइप से, जैसे लेफ़्ट और राइट यहाँ पर लिखी हुई है, अभी आप देख सकते हो लेफ़्ट और राइट लिखी हुई है, कमाल की लगती है।
तो ये मैं राइट में लगा लेता हूँ, पहले कुछ इस टाइप से लगती है, अभी आप देख सकते हो यहाँ पर से मैं इसको लगा लेता हूँ, ठीक है। कुछ इस टाइप से लग गई और एक इस टाइप से यहाँ पर से लग गई। तो इस टाइप से यहाँ पर लग गई और लगने के बाद अगर एक इस केस को अगर आप फुल चार्ज करते हो 100% और ये दोनों ईयरबड्स डाउन है, मतलब पूरा डिस्चार्ज है, और आप चार्ज में लगाते हो तो फुल चार्ज होने में करीब करीब इसका 15% बैटरी लेता है, फुल चार्ज दोनों को कर देता है। 85% में बचेगी 100 में से मैं जो चार्ज किया 100 इस केस को, और 100% करने के बाद 85% होते होते ये दोनों चार्ज हो गई केस में लगाते ही, ठीक है। और चार्ज होने के बाद करीब करीब मैं गाना सुनते ही रहा सुबह 10 बजे से 1 बजे तक, तो जाके बैटरी डिस्चार्ज हुई। मतलब कि गाना सुनते ही 10, 11, 12, 1, 3 घंटा करीब करीब, झूठ वाला कुछ भी बात नहीं है, 3 से 3.5 घंटा, 4 घंटा तक मान के चलो चल सकती है आप कंटिन्यू अगर गाना सुनते ही रहोगे तो ये थी हो गई इसकी मतलब कितना देर बैटरी बैकअप होती है। और चार्ज जो होती है वो भी बहुत ही जल्दी हो जाती है इस केस में, सीधा ही, और कान में भी आराम से अच्छे से आप लगा सकते हो। देख सकते हो कितनी अच्छी कमाल की लुक भी लग रही है। अभी आप देख सकते हो देखने में छोटी सी काजू शेप की है, तो आपको कहीं भी कुछ प्रॉब्लम नहीं है, और रबड़ वाली है तो कुछ भी मतलब ये गिरने का भी डर नहीं है कान से कि आपका ईयरबड्स गिर रही है। अब जो है इसकी प्राइस मैं आपको बता देता हूँ बिल्कुल। इसका जो प्राइस होने वाली है, मतलब होने वाली नहीं, इसका प्राइस जो मैं ख़रीदा हूँ, तो मैं सबसे पहले बता दूँ मैं इसको ऑनलाइन कहीं से भी नहीं ख़रीदा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसको पहले रख लेता हूँ, मैं ऑनलाइन कहीं से भी इसको नहीं ख़रीदा हूँ, मैं ख़रीदा हूँ ऑफलाइन मार्केट से। जी हाँ, मार्केट से ख़रीदा और देखा, मैं इसलिए ख़रीद लिया यूज़ करने क्योंकि मैंने देखा रियलमी नाम लिखी हुई थी तो मुझे अच्छी लगी, मैंने सोचा ले लेता हूँ। और ये मुझे पड़ी 700 की। जी हाँ, वो मुझे 700 लिया, बट मैं जानता हूँ कि ये ज़्यादा लिया उसने, बट मुझे नहीं लगता है कि ज़्यादा लिया, क्योंकि वैसे ये 500 में मिल जाती है, मुझे पता है कि 500 में मिलती है, बट मेरे से उसने 700 लिया क्योंकि उन्होंने बोला कि अब ये प्रोडक्ट जो है नहीं आती है मार्केट में, तो आप 700 लगेगी आपको, अदरवाइज़ नहीं दूंगा। तो मैंने उनसे 700 उनको दिया और ये प्रोडक्ट इसलिए ले लिया क्योंकि ये प्रोडक्ट अब नहीं आती है, पहले की प्रोडक्ट थी तो मैंने ले लिया, ठीक है। और ये 500 के आसपास भी मिल सकती थी अगर प्रोडक्ट आती रहती तो शायद से, बट 700 में भी मुझे लगती है बहुत ही अच्छी सही चीज़ है। और स्क्रीन मतलब कि स्क्रीन वाली है, अगर आप 2 बार टैप करते हो तो आपकी गाना स्टार्ट हो जाएगी, आप लोग गाना सुनोगे जो भी करोगे। यहाँ पर से दोनों ईयरबड्स जो है उसको दोनों में से किसी भी ईयरबड्स पे आप डबल टैप करोगे इस टाइप से, तो फिर आपकी गाना चलने लगेगी, फिर डबल टैप करोगी तो गाना आगे बढ़ने लगेगी, दूसरी गाने आ जाएगी, फिर गाना चेंज जो होती है सॉन्ग चेंज, वो सभी फंक्शन है इसमें। आई होप कि आपको समझ में आ गई होगी। अगर फिर भी ये बहुत सारी ऑनलाइन स्टोर पे भी अवेलेबल है, आप लोग को कुछ लिंक दे दूंगा, आप लोग अगर बाय करना चाहते हो तो कर सकते हो, बट मैं बोलूँगा कि आप लोग ऑफलाइन अगर मिल रही है मार्केट में, आप अगल बगल आसपास कहीं देख लो, अगर ऑफलाइन मिलती है तो ले लो, बट अगर ऑफलाइन मिल रही है तो ज़्यादा बेटर रहेगी, ठीक है। आप देख के लोगे, अच्छे से लोगे, कैसी है नहीं है वो आप समझ के लोगे। बाकी ये मुझे जो है काफ़ी अच्छी लगी, और छोटी सी देख सकते हो केस भी है, कहीं भी इसको ले जाके बाय कर सकता हूँ, देख सकते हो कहीं भी ले जाके बाय कर सकते हो, अच्छी लगी और छोटी सी कमाल की लगी। सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आएगी। वीडियो कैसी लगी आप लोग कमेंट में जरूर बताइएगा, और अच्छी लगी तो एक लाइक की बिना कहीं मत जाइएगा, साथ ही चैनल पर नया हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा। सो आज का वीडियो यहाँ पर एंड करता हूँ, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।